हेलो एंड वेलकम बैक टू शॉर्ट्स विद स्मृति बुधिया। आज मैं आपके लिए एक ऐसा नुस्खा लेके आई हूँ जिनको बहुत ज़्यादा खांसी होती है और ऐसी खांसी कि 2-3 मिनट तक खांसी रुकती ही नहीं और खांसते खांसते चेहरा लाल हो जाता है। तो उसके लिए सबसे अच्छी औषधि है अदरक। आप एक छोटा टुकड़ा अदरक का ले लीजिए, गैस जला के उस अदरक को अच्छे से भून लीजिए और सूखे हुई जो हल्दी आपके पास पाउडर रहता है उस पर लपेटने के लिए डाल दीजिए। जब अच्छे से हल्दी उस अदरक में लपेटा जाए तब आप उसको मुंह में रख लीजिए और आप पाएंगे कि आपकी खांसी तुरंत बंद हो जाती है। तो इस गजब के नुस्खे के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ही ऐसे नुस्खे पाने के लिए अपने बेल नोटिफिकेशन को ऑन ज़रूर रखें।